क्रिस्टी ये क्या करा रही है? ये सब किसने किया? ये सारा कचरा फैला के अब तुम पानी पी रही हो। अभी ये सब किसने फैलाया? क्रिस्टी इतना सारा पानी ये सब किसने किया? ये सब किसने किया? किसी को बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है 2-3 डेज से। हमारे यहाँ एक तो लाइट का भी इशू हो गया है, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है। और यहाँ पे हम इसको हाइड्रेट रखने की कोशिश कर रहे हैं। ये सारा क्रिस्टी ने नहीं फैलाया, बट काफ़ी कुछ क्रिस्टी ने ही किया है ये सब। वी वर जस्ट अबाउट टू क्लीन आर वो किचन एंड शी जस्ट केम और उसने ये सारा कुछ देखा एंड नाउ शी इज़ लाइक कि अरे अब मुझे कुछ खाने को दे दो। और अभी अभी इसने अपना डिनर खाया है, तो आई एम जस्ट टेलिंग हर ये सब किसने किया? किसने किया? टुन्नू सिंह। इट्स बीन 2 years, अभी वर्क फ्रॉम होम चल रहा है, सो शी इज़ विद मी ऑलवेज। इट फील्स लाइक शी इज़ माई वर्क फ्रॉम होम कलीग जो हमेशा मेरे साथ रहती है। अभी शी इज़ लिकिंग हर फीट अगेन। इसको मैं अच्छे से दवाएं दे रही हूँ, लगा रही हूँ, बट ये अभी भी है, बट शी इज़ बेटर देन बिफोर। दैट इज़ द रीज़न वी डिड नॉट अपलोड एनी वीडियो। अभी शी इज़ फाइन और इंशाल्लाह जल्दी ठीक हो जाएगी। So please, please, please subscribe, please share, please comment, and please love Christy. We are here to share positive vibes. Thank you so much for watching. Stay tuned for next video. Love from Christy.